दोस्तों जब भी आप ट्रेन से सफ़र करते होंगे तो आपने नोटिस किया होगा कि ट्रेन से लगातार ठक ठक की आवाज़ आती रहती है। तो दोस्तों ऐसे में कभी आपने सोचा है कि आखिर ये आवाज़ कहाँ से आती है और इस आवाज़ के आने की वजह क्या है? दरअसल दोस्तों यह आवाज़ ट्रेन के निचले हिस्से के पहिए से आती रहती है। दोस्तों आज हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये आवाज़ क्यों आती है। दोस्तों आपको बता दें कि ट्रेन में यह आवाज़ उस वक्त आती है जब ट्रेन का पहिया ट्रैक जॉइंट के ऊपर से गुजरता है। ट्रैक जॉइंट के पहिए से संपर्क होने से ठक ठक जैसी आवाज़ आने लगती है। दोस्तों अब सवाल आता है कि आखिर पहिए के ट्रैक जॉइंट के संपर्क में आने से आवाज़ क्यों आती है। दोस्तों जब भी पहिया ट्रैक जॉइंट के ऊपर से गुजरता है तो यह हल्का सा बैंड होता है और यह पहिए से हल्का टकराता भी है। इस जगह पटरी को जोड़ा जाता है, जहां पटरी जुड़ती है वहां हल्का सा गैप होता है और ट्रेन गुजरने पर पटरी के जॉइंट से हिस्सा ऊपर नीचे होता रहता है, इसलिए ठक ठक की आवाज़ आती है। तो दोस्तों इससे पहले ये फैक्ट आपको मालूम था? अगर मालूम था तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।